यॉमिंग। दोस्तों यॉमिंग एक ऐसा चीज़ है, दोस्तों देखते हैं कि यॉमिंग किसी जानवर को या किसी पशु को या किसी पक्षी को, यॉमिंग सभी तो करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अगर मनुष्य अगर यॉमिंग करे, अगर कोई अगर उसे देख लिया तो आपको ही मन किया होगा यॉमिंग करने का। मैं सच बता रहा हूँ, जैसे कि मैं अभी आपके सामने कुछ करके बताता हूँ। अब गाइस आपका मन तो किया होगा, हम पक्का बता रहे हैं, आपका मन ज़रूर किया होगा। क्या दोस्तों इससे पहले ये फैक्ट जानते थे? अगर नहीं जानते थे तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना बिल्कुल ना